सत श्री अकाल गाइस, वेलकम टू सिंह पीटीई। आई हैव गिवन माय एग्जाम ऑन 9th फेब, गॉट परफेक्ट 90 एंड आई एम गोना शेयर द एक्सपेरिमेंट्स आई हैव डन इन 2023। केड़े-केड़े चेंजेस आए, गुनकी एसे राइटिंग को चेंज हुआ है, समरी डिक्टेशन एक्स्ट्रा वर्ड लिख सकते हैं, रीड अलाउड रिपीट किन्ने बोलने, एग्जाम किदा आ रहा है, हाउ वाज द 2023 पैटर्न। आई एम गोना शेयर माय एक्सपीरियंस किदा हुए एग्जाम। Do subscribe my channel Singh PT and share the video with others. This is my result. 90 आए, 90 speaking, writing and reading ची की गलती की थी, multiple answer वो भी मैं दसंगा ते listening 90. Now one thing, center doesn't matter. Bathinda exam देके was a good center, बच्चे भी बड़े cut सीखे, but जिते भी exam पर हो, make sure guys headphone जरूर check करना, microphone everything, ठीक है, before starting the exam. हुन गल कर दे, एक एक topics दी, केड़े केड़े modules important है, ते 2023 experiments की ये गुन की रहे, writing essay summary, उदे बारे गल कर दे, let's move on. Speaking module, बड़ा easy आई सीगा, read alouds, एक दो question repeat होई सीगे, guys किते भी practice कर सकते, AP Uni, PT rules, everything is good. Read aloud, paragraph आई सीगे, had so many S, sh, s, sounds, ते मैं एक एक चीज दा ध्यान दिता सीगा कि मेरे s ते sh sounds clear निकले, ing, ed, बच्चे read aloud च गलती कर दे, it was really good. Repeat sentence, मैं try किता सीगा कि at least 8 to 9 words होना, ठीक है, I can speak too much. 15 words ਦਾ ਵੀ sentence ਆਈ ਸੀਗਾ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਮੈਂ 80% ਜਾਣਮੁੱਝ ਕੇ ਬੋਲ ਕੇ ਆਈ ਸੀਗੇ, ਇਟਸ ਐਨ ਐਕਸਪੈਰੀਮੈਂਟ, 8-9 words ਬੋਲ ਕੇ ਮੈਂ ਇੱਕ ਫਿਲਰ ਐਡ ਕੀਤਾ ਉਹਦੇ ਨਾਲ, ਐਂਡ ਰਿਜ਼ਲਟਸ ਇਨ ਫੋਰ ਇਫ ਯੂ 90 ਲਿਸਨਿੰਗ 90। ਸੋ ਆ ਦੋ ਟੌਪਿਕਸ ਬੜੇ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਹੈ, ਕੰਟੈਂਟ ਦਾ ਵੀ ਮੈਨੇਜ ਕਰਨਾ ਤੇ ਸਪੀਡ ਦਾ ਵੀ। ਗੱਲ ਆਂਦੀ ਡਿਸਕ੍ਰਾਈਬ ਇਮੇਜ ਦੀ, ਓਕੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਉਹ ਨਹੀਂ ਬੋਲ ਕੇ ਆ ਗਾ ਲਵਲੀ ਪਿਕਚਰ ਆ ਗੁੱਡ ਦਿਸ, ਕੁਝ ਵੀ ਬੋਲ ਕੇ ਆ, ਬਟ 20 ਸੈਕਿੰਡਸ ਲਈ, ਮੈਂ 20 ਸੈਕਿੰਡਸ ਲਈ ਬੋਲ ਕੇ ਡਿਸਕ੍ਰਾਈਬ ਇਮੇਜ ਮੈਂ ਚੇਂਜ ਕੀਤੀ, ਅਪਡੇਟ ਕੀਤਾ, ਵੈਂਟ ਰੀਲੀ ਗੁੱਡ, 20 ਸੈਕਿੰਡ ਚ ਖਤਮ ਕੀਤਾ ਸਟ੍ਰੇਟ ਅਵੇ। ਨੈਕਸਟ ਐਗਜ਼ਾਮ ਡੇ ਚ ਬੜਾ ਸ਼ੋਰ ਸੀਗਾ, ਠੀਕ ਹੈ, ਬਟ ਆਈ ਵਾਸ ਫੋਕਸ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਸੀਗਾ ਅਗਰ ਮੈਂ ਕੁਝ ਗਲਤ ਬੋਲ ਗਿਆ, ਮੰਨ ਲਓ ਰਿਪੀਟ ਐਂਡ ਆਲ, ਤਾਂ ਉਹ ਖਰਾਬ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਕਈ ਬੱਚੇ, ਇੱਕ ਦੋ ਬੱਚੇ ਵਿੱਚ ਖਾਂਸੀ ਵੀ ਕਰੇ ਸੀਗੇ, ਗਾਈਸ ਆ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦਾ ਧਿਆਨ ਦੇਣਾ, ਆਪਣੀ ਯੂ ਨੋ ਡੋਨਟ ਲੁੱਕ ਲੈਫਟ ਐਂਡ ਰਾਈਟ, ਸਕਰੀਨ ਵੱਲ ਧਿਆਨ ਦੇਣਾ। ਰੀਟੇਲ ਲੈਕਚਰ, ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਵੀਡੀਓ ਪਲੇ ਹੋਈ ਸੀਗੀ, ਅ ਵੀਡੀਓ ਵਾਸ ਪਲੇਡ, ਉਹਨੂੰ ਆਈ ਵਾਸ ਨੋਟ ਫੋਕਸਿੰਗ ਔਨ ਦੈਟ, ਮੈਂ ਸਟ੍ਰੇਟ ਅਵੇ ਆਪਣੇ ਨੋਟਸ ਬਣਾ ਰਹੀ ਸੀਗਾ, ਮੈਂ ਟਰਾਈ ਕੀਤੇ ਐਟਲੀਸਟ 8-9 ਕੀਵਰਡ ਜਾਂ ਫਰੇਜ਼ਸ ਟਰਾਈ ਕਰਾਂ ਲਿਖਾਂ, ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਾਰ ਬਾਰ ਰਿਪੀਟ ਕਰਦਾ ਗਿਆ ਸਿੰਪਲੀ। ਆਨਸਰ ਸ਼ੋਰਟ, ਇਹਦੀ ਤਾਂ ਮੈਂ ਤਿਆਰੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਸੀਗੀ, ਕੁਐਸਚਨ ਦੇ ਕੀਵਰਡ ਸੁਣਿਆ, ਆ ਜਸਟ ਰਿਸਪੋਂਡਡ ਅਕੋਰਡਿੰਗਲੀ, ਇੱਕ ਦੋ ਵਰਡਸ ਬੋਲ ਕੇ ਸਿੱਧਾ। ਨੈਕਸਟ, ਇਨ ਸਿੰਪਲ ਵਰਡ ਸਪੀਕਿੰਗ ਵਾਸ ਰੀਲੀ ਗੁੱਡ, ਬਟ ਮੈਂ ਫੋਕਸ ਔਨ ਕਿ ਮੇਰਾ ਰੀਡ ਅਲਾਊਡ ਰਿਪੀਟ ਸੈਨਟ, ਮੈਂ ਟਾਈਮ ਵੱਲ ਧਿਆਨ ਦੇ ਰਿਹਾ ਸੀਗਾ, ਸਿੱਧਾ ਮੈਂ ਨੈਕਸਟ ਕੀਤਾ ਜਿਵੇਂ ਖਤਮ ਹੋਇਆ। ਬੱਚੇ ਸਿੱਧਾ ਨੈਕਸਟ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ, ਉਹ ਰਿਕੋਰਡਿੰਗ ਫਿਰ ਵੀ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੁੰਦੀ, ਆ ਗੱਲਾਂ ਦਾ ਧਿਆਨ ਦੇਣਾ ਸਪੀਕਿੰਗ ਬਾਰੇ। ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਰਾਈਟਿੰਗ ਦੀ, ਗਾਈਜ਼ ਰਾਈਟਿੰਗ ਬਾਰੇ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੋ ਚੇਂਜਸ ਹੈ, ਕੋਈ ਚੇਂਜਸ ਨਹੀਂ ਆਏ, ਮੈਂ ਉਹੀ ਪੁਰਾਣਾ ਐਸੇ ਕੀਤਾ ਸਗੋ, ਠੀਕ ਹੈ, ਤੇ ਇੱਕ ਟਾਈਮ ਆਇਆ ਮੈਂ ਵਿੱਚ ਰੁਕ ਗਿਆ, ਹੋਇਆ ਕਿ ਆਈ ਵਾਸ ਲਾਈਕ ਯੂ ਨੋ, ਮੈਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਅਬਜ਼ਰਵ ਕਰੇ ਸੀਗਾ, ਉਸ ਸੀਂਗ ਕਿ ਹਾਊ ਦ ਐਟਮੋਸਫੇਅਰ ਵਾਸ, ਹੈਡਫੋਨਸ ਵੀ ਐਂਡਰੀਆਸ ਪਲੈਟਰੋਨਿਕਸ ਵਾਲੇ ਸੀਗੇ, ਐਂਡਰੀਆਸ ਮੈਨੂੰ ਗੋਲ ਵਾਲੇ ਮਿਲੇ ਸੀਗੇ, ਠੀਕ ਹੈ, ਹੈਡਫੋਨਸ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਸੀਗਾ, ਇਨਵਾਇਰਮੈਂਟ ਐਂਬੀਅੰਸ ਵਾਸ ਗੁੱਡ ਇਨ ਬਠਿੰਡਾ, ਅਗਰ ਕੋਈ ਉੱਥੇ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ ਡਿਊ ਬੁੱਕ ਬਠਿੰਡਾ, ਠੀਕ ਹੈ, ਇਟਸ ਅ ਗੁੱਡ ਸੈਂਟਰ। ਸਮਰੀ ਐਂਡ ਐਸਸੀ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਗਏ, ਸਮਰਾਈਜ਼ ਰੂਡ ਇੰਡੈਕਸ, ਉਹੀ ਟੈਕਨੀਕ ਯੂਜ ਕੀਤੇ ਜੋ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੜਾ ਰਿਹਾ, ਸੇਮ ਤਿੰਨ ਕਨੈਕਟਰਸ, ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੀ ਵੀਡੀਓ ਨਹੀਂ ਦੇਖੀ ਹੈ ਗੋ ਚੈੱਕ ਇਟ ਆਊਟ, ਤਿੰਨ ਕਨੈਕਟਰਸ ਨਾਲ ਤਿੰਨ ਸੈਂਟੈਂਸਿਸ, ਮਤਲਬ ਮੈਂ ਧਿਆਨ ਦਿੱਤਾ ਸੀਗਾ ਇਨਵਰਟਿਡ ਕੋਮਾ ਹਟਾਣੀ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ, ਨੀਚੇ ਵਾਲੇ ਕੋਮਾਸ ਯੂ ਕੈਨ ਪੁਟ ਇਟ ਡਾਊਨ, ਨੋਰਮਲ ਕੋਮਾਸ, ਇਨਵਰਟਿਡ ਕੋਮਾ ਕਦੇ ਨਹੀਂ ਯੂਜ਼ ਕਰਨਾ ਸਮਰੀ 'ਚ, ਠੀਕ ਹੈ, ਆ ਕੋਲੋਨ ਨਹੀਂ ਯੂਜ਼ ਕਰਨਾ, ਆ ਛੋਟੀ ਵੱਡੀ ਕੋ, ਫੁੱਲ ਸਟੋਪਸ, ਆ ਸਾਰੀ ਚੀਜ਼ਾਂ, ਯੂ ਡੋਟ ਐਸ, ਇਹਦਾ ਦੇ ਸ਼ੋਰਟ ਫਾਰਮਸ ਆਈ ਸੀ ਮੈਨੂੰ, ਆਈ ਟੁੱਕ ਕੇਅਰ ਆਫ ਦੈਟ। ਸਮਰੀ ਬਣ ਗਈ ਸੀਗੀ ਮੇਰੀ 67 ਵਰਡਸ ਦੀ, ਠੀਕ ਹੈ, ਸਮਰਾਈਜ਼ ਰਿਟਨ ਇਟ, ਐਸੇ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਗਿਆ, ਪੁਰਾਣਾ ਸਟਰਕਚਰ, ਟੈਂਪਲੇਟਸ ਆ ਵਰਕਿੰਗ। ਬੱਚੇ ਜਿਹੜੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਗੁਣਕੀਰ ਟੈਂਪਲੇਟਸ ਨਹੀਂ ਕੰਮ ਕਰੇ, ਗਾਈਸ ਮੈਂ ਉਹੀ ਟੈਂਪਲੇਟ ਕਰਕੇ ਆਇਆ, ਮੇਰੇ ਖੁਦ ਦੇ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਦੇ, ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਅਨ ਇੰਡੀਅਨ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਦੇ 80-90 ਐਸੇ ਚ ਆਏ, ਸੋ ਮੈਂ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਟੈਂਪਲੇਟ ਯੂਜ਼ ਕਰਕੇ ਆਇਆ, ਐਂਡ ਟੈਂਪਲੇਟਸ ਆਰ ਵਰਕਿੰਗ ਐਸੇ ਵਿੱਚ, ਬਟ ਰਾਈਟਿੰਗ ਸਿਰਫ 20% ਹੈ, ਰਾਈਟਿੰਗ ਦਾ ਸਕੋਰ ਬਾਹਰੋਂ ਆਉਂਦਾ ਹੈ, ਉਹ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ। ਹਾਊ ਆਈ ਗੋਟ 19 ਰਾਈਟਿੰਗ ਇਜ਼ ਨੋਟ ਸਮਰੀ ਐਂਡ ਐਸੇ, ਬਾਕੀ ਦੇ ਟੌਪਿਕਸ। ਰੀਡਿੰਗ ਚ, ਰੀਡਿੰਗ ਤੁਸੀਂ ਨੋਟ ਕੀਤਾ ਹੋਣਾ, ਗੋਟ 89, ਮੇਰੀ ਗਲਤੀ ਕਿੱਥੇ ਹੋਈ ਹੈ ਪਹਿਲੇ ਉਹ ਗੱਲ ਕਰਦੇ। ਮਲਟੀਪਲ ਆਨਸਰ, ਮੈਂ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਦੋ ਤਿੰਨ ਕੁਐਸਚਨ ਆਏ ਸੀਗੇ, ਦੋ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਇੱਕ ਕੀਤੇ, ਅਗਲੇ ਕੁਐਸਚਨ 'ਚ ਆਈ ਸਿਲੈਕਟਿਡ 2 ਆਪਸ਼ਨਸ, ਠੀਕ ਹੈ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਨੈਗੇਟਿਵ ਮਾਰਕਿੰਗ ਹੈ, ਯੈਸ ਦਿਸ ਟੌਪਿਕ ਇਜ਼ ਨੈਗੇਟਿਵ, ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਮੈਂ ਗਲਤ ਆਨਸਰ ਜਲਦੀ ਜਲਦੀ 'ਚ ਸਿਲੈਕਟ ਕਰਤਾ, ਤਾਂ ਹੀ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਹਾਂਗਾ ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਆਪਸ਼ਨ ਸਿਲੈਕਟ ਕਰਨਾ, ਮੈਂ ਇਹਦੀ ਗਲਤੀ ਕਰਤੀ। ਰੀਡਿੰਗ ਰਾਈਟਿੰਗ, ਗਾਈਜ਼ ਦੇ ਵਾਸ ਵਨ ਟਾਈਮ, ਲੈਟ ਮੀ ਟੈਲ ਯੂ, ਲਿਸਨ ਕੇਅਰਫੁਲੀ, ਰੀਡਿੰਗ ਰਾਈਟਿੰਗ 'ਚ ਇੱਕ ਇੱਦਾਂ ਟਾਈਮ ਆਇਆ, ਆਈ ਵਾਸ ਸਰਪ੍ਰਾਈਜ਼ਡ, ਕਿਉਂਕਿ ਦੋ ਤਿੰਨ ਕੁਐਸਚਨ ਈਜ਼ੀ ਸੀਗੇ, ਇੱਕ ਕੁਐਸਚਨ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਬਹੁਤ ਟਾਈਮ ਲੱਗਿਆ। ਟਾਈਮ ਕਿੱਦਾਂ ਲੱਗਿਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਹਰ ਇੱਕ ਆਪਸ਼ਨ ਸੇਮ ਲੱਗ ਰਹੇ ਸੀਗਾ, ਬਟ ਆਈ ਵਾਈਜ਼ਲੀ ਟੁੱਕ ਮਾਈ ਡਿਸੀਜਨ, ਮੈਂ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਪੜ੍ਹਿਆ, ਆਲੇ ਦੁਆਲੇ ਬਲੈਂਕ ਵੱਲ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਵੇਖਿਆ ਕਿ ਰੀਡਿੰਗ ਰਾਈਟਿੰਗ ਸਭ ਤੋਂ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਹੈ। ਰੀਡਿੰਗ ਰਾਈਟਿੰਗ
यदि मैं गलती करता था मेरे 80 भी ना आते, ठीक है, बट आई प्रॉपरली स्टडी. सो बीइंग अ टीचर, अगर मैनू टाइम लग गया बच्चे का डर जाते, सो प्रॉपरली टाइम यूटिलाइज करो. मैनू याद है मैनू रीडिंग 35 मिनट की आई थी, ठीक है, 17 क्वेश्चन सीगे, 17 रीओर्डर पैराग्राफ बहुत ईजी सके, दो तीन क्वेश्चन जिहड़े मैं अपने बच्चों को कराँगा सेम रिपीट होए, रीओर्डर रीडिंग भी दो सेम आए, बाकी तो डिफरेंट सके, मल्टीपल मैं एक सिलेक्ट किया. सो इन सिंपल जी गल गई, मैं रीडिंग से प्रॉपर ध्यान दिता, तो जो मेरा एसे हो गया, मेरा ऐसे हो गया 12-13 मिनट से, ठीक है, फिर बाद में मैं 2 मिनट और प्रूफ रीड किया, प्रूफ रीड करने तो बाद जो मैं नेक्स्ट करने तो पहला मैं थोड़ा यू नो जस्ट आई टुक अ डीप ब्रेथ, आई टुक अ 1 मिनट पॉज, क्योंकि मैं सीधा नेक्स्ट नहीं किया, मैं क्या मेरे को टाइम बचे तो रब्बा अगली रीडिंग आ रही है, मैं डरा ना, रीडिंग आई मैं सीधा स्टार्ट किया, प्रॉपर टाइम देते गाइज, बड़े बड़े क्वेश्चन आ रहे गाइज, रीडिंग राइटिंग बड़े आए थे, रीडिंग वॉज ईजी, रीओर्डर्स तो गाइज बहुत ईजी सके. गल कर दे लिस्टिंग दी, लिस्टिंग अगेन आ गोट 90, मैं SST ते प्रॉपर कीवर्ड जो मैं स्ट्रक्चर यूज करे बच्चे नु पढ़ा रहे सेम यूज कीता, कोई चेंजेस नहीं कीते, ऐसे भी सेम, समरी भी सेम, मल्टीपल एक लगाया ध्यान नहीं दिता, फिल इन द ब्लैंक्स गाइज, फिल इन द ब्लैंक्स 3 क्वेश्चन आई सके, एक ईजी, दूजे च देयर वाज शाहरुख खान टेड टॉक आई सी उहदी, ठीक है, एंड थोड़ी तेज भी, तीजे च लाइक वॉटर ड्रिपिंग टप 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 दी साउंड एंड वूश लाइक सम काइंड ऑफ ऑब्जेक्ट जस्ट फ्ल्यू अवे, ठीक है, मतलब बड़ी नॉइज सीगी, मैं ध्यान नाल अपने हेडफोन नूं दबा के सुने कि मैं कुछ मिस ना कर जा, हाईलाइट क्रैक सम भी ध्यान नहीं दिता, कुछ भी लगाता, इन्हां दे नाल वीडियो आई सी सिलेक्ट मिसिंग वर्ड लास्ट दा सुन के 10 सेकेंड, बट HIW ते राइट फ्रॉम डिक्टेशन मैं ध्यान नाल सुनिया सीगा, राइट फ्रॉम डिक्टेशन च मैं कोई एक्स्ट्रा नहीं लिखा, बच्चे एक्स्ट्रा लिखते बट तुहानूं पता है एक्स्ट्रा लिखण दी पेनल्टी है, स्कोर नहीं आंदा बच्चों का एक्स्ट्रा लिख के, राइट फ्रॉम डिक्टेशन मेरी गलती आने नाल सुनना, अगर तुसी भी एक्स्ट्रा वर्ड लिख रहे हो ना, आई वुड टेल यू गाइज नेवर राइट एक्स्ट्रा वर्ड, एक्स्ट्रा वर्ड कदे ना लिखना, वो स्कोर कट दें, ठीक है, जो बच्चे कहते ना गाइज, अगेन यू कैन फॉलो एनी वन बट माई रिकमेंडेशन इज एक्स्ट्रा वर्ड ना लिखना. This is how I got 19 2023. हुण मैं कई चीज़ें दसांगा जिहड़ी तुसीं ध्यान नाल सुननी है ते अपने एग्जाम च करके आनी है. फर्स्ट थिंग है स्पीकिंग च टाइम मैनेजमेंट ध्यान रखना, जिवें तुहाडा कोई क्वेश्चन आ जाए सीधा नैक्सट ते क्लिक करना, प्रॉपर प्रूफ रीड करना, तो रीड अलाउड या रिपीट च कंटेंट भावें रीड अलाउड कंटेंट का ध्यान देना, कोई वर्ड ना समझ आ रहा आधा पढ़ जाना, रिपीट सेंटेंस 5-6 वर्ड पढ़ के उत्ते दी लाइन भी बोल सकते हो, आई विल हेयर द सेंटेंस, स्पीड बनाए रखना, जिन्हों का टारगेट 80 च और ट्राई करे 7-8 वर्ड उठाना, डिस्क्राइब इमेज कुछ भी बोल जाकर, ब्यूटीफुल पिक्चर दिस दिस दिस, स्ट्रक्चर नहीं मैटर करता, स्पीड का ध्यान देना, रीटेल लेक्चर प्रॉपर नोट्स बनाना, ठीक है, नोटबुक से तो नोटबुक सामने इदा रखना जो बोल रहे हो, उत्ते थले मत देखना, कई बार होंगे बंदा मिस कर जाता है, मार्कर प्लीज चेक करना अगर चल रहा है, और बाकी गल आदि समरी दी उत्तों वेख के सेम लिखना, डू नॉट चेंज, अगर उत्ते फेवर द स्पेलिंग FAVOUR लिखे नीचे भी सेम लिखना, बच्चे स्पेलिंग चेंज करते डोंट चेंज द स्पेलिंग्स, ते प्रॉपर टाइम च 10 मिनट दे विद इन ही नेक्स्ट करना, अगर सॉफ्टवेयर ने अगला नेक्स्ट किया ना तुहाडा 1 पॉइंट कटना है, पेनल्टी होंगी ये भी, टाइम ते ही तुसीं नेक्स्ट करना है, भावे ऐसे 20 मिनट पूरे पूरे च अगर सॉफ्टवेयर ने नेक्स्ट करता स्कोर कट जाने, तुहानू आ गल बारे नहीं पता होना है, सो प्रॉपर टाइम ते करना, ठीक है, रीडिंग ब्लैंक्स गाइस, रीडिंग जदों स्टार्ट हो उत्ते एक बार देखना किन्ने क्वेश्चन है, उपर राइट हैंड साइड यहाँ लिखा होगा कितने क्वेश्चन है, टाइम कितने, रीडिंग राइटिंग आराम नाल करना, रश नहीं करना, जदों करन तो बाद एक बार प्रूफ रीड कर लेना, बट चेंज मत करना, बच्चे जो चेंज करते हैं ये गलती होती है रीडिंग में, रीडिंग रीओर्डर्स अच्छे से देखना, बहुत ईजी आए थे मुझे, 2-3 तो रिपीटेड आ गए थे, कहीं से भी प्रैक्टिस कर सकते हो गाइस, एप्लीकेशन बहुत सारी, PT टूल जो मैं बताता हूँ, आपके बेसिक्स क्लियर होने चाहिए. SST मैंने ध्यान नाल सुनाया, 4-5 फ्रेजेस पॉइंट्स उठाए, स्ट्रक्चर वही यूज किया, उसके अंदर एड ऑन किया, कुछ भी स्ट्रक्चर यूज कर सकते हो, मैंने यूट्यूब पे भी डाले, रीडिंग तुहाडी समरी तुहाडी HIW तुहाडी डिक्टेशन, मैं ध्यान आपको 4 डिक्टेशन बहुत ईजी थे बट मैंने एक्स्ट्रा नहीं लिखे, सो कुल मिला के पेपर बहुत ईजी है, ऐसे में कोई चेंजेस नहीं हुए, 2023 इज द सेम पैटर्न, एंड गाइज इफ आई हैव गॉट 90 यू कैन गेट 90 एज वेल. थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग द वीडियो, डू शेयर, डू सब्सक्राइब आवर चैनल, एंड येस SingPT इज कमिंग ऑफलाइन, आई एम करंटली हेयर इन इंडिया राजस्थान, सो श्रीगंगानगर में ऑफलाइन आ रहे हैं, क्लासेज आर गोइंग ऑनलाइन एज यूजल, बट ऑफलाइन क्लासेज ले स्पेशली हुआ नियर राजस्थान और गंगानगर, गाइज वी कमिंग ऑफलाइन वेरी सून, थैंक यू सो मच एंड कीप ऑन सपोर्टिंग SingPT, डू शेयर द वीडियो विद योर फ्रेंड्स एज वेल, चढ़दी कला, लेट मी नो इफ देयर इज एनी अदर टॉपिक यू वॉन्ट वीडियो ऑन, ध्यान रखना डिक्टेशन च एक्स्ट्रा नहीं लिखना, स्पीकिंग च स्पीड बनाना, अगर आपका टारगेट 7 ही है कंटेंट इन इंपॉर्टेंट है, बट 8 के लिए फ्लुएंटली एंड 80% कंटेंट ठीक रखना, समरी ऐसे वीडियो देख लो यूट्यूब पे, ऐसे भी सेम चल रहे, डिक्टेशन भी, एवरीथिंग इज द सेम, तैयारी अच्छी रखना, तो भी जरूर आने, ठीक है, थैंक यू सो मच गाइज़.